नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल हिंदी मेडिकल में। आज फिर एक हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूं। दोस्तों, आज हम एक ऐसे सैचेट के बारे में बात करेंगे जो आपके हड्डियों को बुढ़ापे तक कमज़ोर नहीं होने देता, क्योंकि इसमें लगभग 60,000 यूनिट तक विटामिन D3 पाया जाता है। विटामिन D3 आपके हड्डियों के लिए काफ़ी ज़रूरी है और सबसे बड़ी बात कि इसे हफ्ते में मात्र एक बार इस्तेमाल करना है, यानी एक बार आप इस्तेमाल करिए, आपकी हड्डियाँ कभी कमज़ोर नहीं होंगी। शरीर के लिए जरूरी विटामिन जितने हैं उसमें से विटामिन डी भी काफ़ी ज़रूरी है। शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस के संतुलन को बनाए रखने के लिए विटामिन डी काफ़ी आवश्यक है। विटामिन डी को सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है, क्योंकि ये हमें सबसे ज़्यादा सूरज की रोशनी से मिलती है और जो सुबह की रोशनी होती है उसी से ज़्यादा मिलती है, दिन की रोशनी से कम मिलती है, इसीलिए इसे सनशाइन विटामिन कहा जाता है। अगर इसकी शरीर में कमी होती है, क्योंकि आज के समय में काफ़ी ज़्यादा लोग घर में बैठ के काम करना पसंद करते हैं, जिसके कारण शरीर में इसकी कमी होती है। जब आपके शरीर में इसकी कमी होगी तो सबसे ज़्यादा आपके हड्डियों का घनत्व तो कम होता है, यानी बोन ग्रेविटी होती है वो कम होती है, जिसके कारण आपकी हड्डियाँ कमज़ोर होती है और टूटने लगती है। इसी के वजह से आगे जाके ऑस्टियोपोरोसिस जैसा रोग होता है, जो विटामिन डी के कमी के कारण ही होता है। विटामिन डी हड्डियों की मजबूती और शरीर के कई कार्यों के लिए जरूरी माना जाता है, इसीलिए इसकी शरीर में कमी नहीं होना चाहिए। अगर आपके शरीर में विटामिन डी की कमी होती है तो आपके शरीर में कई लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे मांसपेशियों में थकान महसूस होना, हड्डियों में दर्द होना, डिफॉर्माइज्ड बोन होता है, बार बार आपको संक्रमित होता है आपका शरीर, थकान महसूस होता है, बालों का झड़ना, ऐसी कई समस्याएं देखने को मिलती है जब आपके शरीर में विटामिन डी की कमी होती है। अगर आपको भी ऐसी कोई कमजोरी दिख रही है, आपको डॉक्टर विटामिन D3 लेने के लिए बोला है, तो आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे सैचेट के बारे में बताएंगे जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपको ये सारी परेशानी खत्म हो जाएगी। सबसे बेहतरीन इसका रिजल्ट आता है दोस्तों, और सबसे बड़ी बात कि इसे मात्र हफ्ते में एक ही लेना है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी बेहतरीन काम करता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कैल्सीरॉल सैचेट के बारे में। यह कैडिला फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाई जाती है। कैडिला काफ़ी बड़ी कंपनी है, इसके अधिकतर प्रोडक्ट का रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। इसके ब्रांड प्रोडक्ट में आपको इसी लाख 150-300 हर जगह आसानी से मिल जाएगा। कैल्सीरॉल के इंट्रीग्रेंट्स की बात करें, इसमें क्या पाया जाता है, तो इसमें मात्र एक विटामिन पाया जाता है, कोलेकैल्सिफेरॉल, यानी विटामिन D3 60,000 इंटरनल यूनिट पाया जाता है। आज के समय कैल्शियम में विटामिन D3 में सबसे ज़्यादा 60K में ही काफ़ी चल रहा है। पहले अधिकतर कैल्शियम के नॉर्मल टेबलेट चलते थे, जैसे सेलकाल 500 या ओस्टो कैल्शियम सिपकाल, जिसमें विटामिन D3 मात्र 500 यूनिट ही पाया जाता है। लेकिन कोरोना के समय से 60K में विटामिन D3 काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, कारण इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है और अधिकतर डॉक्टर इसे हफ्ते में मात्र एक बार ही इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं। अगर आपको कोई परेशानी नहीं है, नॉर्मल अपने शरीर को हेल्थी रखने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो अधिकतर डॉक्टर हफ्ते में एक बार इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं। अगर आपको कोई परेशानी है शरीर के अंदर, तब कोई डॉक्टर इसे रेगुलर इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं, रोजाना नहीं तो नॉर्मल इसे हफ्ते में एक बार इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये रेड ग्रुप की दवा नहीं है। ऐसे भी अधिकतर लोग अपने हड्डियों को मजबूत करने के लिए विटामिन D3 की कमी ना होने देने के लिए हफ्ते में इसका इस्तेमाल करते हैं, जिसके काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आता है। कैल्सीरॉल सैचेट आपको 1 ग्राम में मिल जाता है, जिसकी MRP 33 रुपये 95 पैसे है। इस समय MRP तो इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, 50 रुपये के आसपास चली गई थी, लेकिन फिर इस समय कुछ हर दवाओं का MRP काफ़ी कम किया जा रहा है। शायद सरकार की ओर कोई नियम आया जिसके कारण MRP कम किया जा रहा है, तो इसका भी MRP कम करके इस समय 33 यानी 34 रुपये के आसपास हो गया है, जो पहले से सस्ता नहीं तो पहले 48 रुपये के आसपास चली गई थी। और इसका एक सैचेट एक बार में इस्तेमाल कर लेना है। अधिकतर इसका गोली जो आता है या पीने वाला आता है, यानी इसमें 60K में आजकल सब चीज़ आ रहा है, टैबलेट भी आ रहा है, पीने वाला भी आ रहा है। ये सैचेट है, गार्निश टाइप का हो रहता है, इसे सीधा एक बार में ले लेना है। तो हफ्ते में एक सैचेट इस्तेमाल करने लेना, जिससे आपके शरीर में विटामिन D3 की कभी कमी नहीं होगी। अब बात करें दोस्तों इसके कुछ मुख्य फ़ायदे में, तो सबसे ज़्यादा तो ये आपके हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा ये आपकी इम्यूनिटी को बेहतर बनाता है, कैंसर को रोकने में मदद करता है, हृदय रोग में ये फ़ायदेमंद होता है, डायबिटीज़ में भी ये लाभकारी होता है, और आपके शरीर में कई पुरानी हेल्थ प्रॉब्लम को भी ये सुरक्षा प्रदान करता है। लेकिन सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग हड्डियों को नुकसान से बचाना होता है। तो हड्डियों को मजबूती के लिए, आपके शरीर में इम्यूनिटी बेहतर करने के लिए विटामिन D3 काफ़ी ज़रूरी होता है। इसमें कैल्सीरॉल सैचेट का बेहतरीन रोल है, काफ़ी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है।
अब बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट, क्योंकि हर मेडिसिन के कुछ फ़ायदे हैं तो कुछ नुकसान भी होते हैं, तो इन सब चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। जैसे अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं और तुरंत आपको कब्ज होता है, उल्टी होता है, जी मिचलाना होता है, सीने में दर्द होता है, अगर उसी समय ये परेशानी देखने को मिलती है तो समझिए कि आपको शूट नहीं कर रहा है, आप पे साइड इफेक्ट कर रहा है, तो इसका इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए। वैसे नॉर्मल ये विटामिन का सैचेट है, इसके साइड इफेक्ट ना के बराबर देखने को मिलते हैं। फिर भी अगर ऐसे साइड इफेक्ट दिखे तो तुरंत दवा को बंद कर डॉक्टर की सलाह लेना चाहिए। दोस्तों नॉर्मल कोई भी दवा लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह लेना काफ़ी ज़रूरी होता है। हम लोग कॉमन इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो बनाते हैं, सही जानकारी के लिए। अगर आप बाजार में जाते हैं विटामिन D3 का सैचेट या टैबलेट लेने, आपको सही नहीं मालूम रहता है, आप जनरली का मोलिक्यूल ले लेते हैं, तो हम लोग ब्रांड का बताते हैं जिसका इस्तेमाल करने पर आपको काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट मिले। वैसे ही विटामिन D3 में सबसे बेहतरीन ये कैल्सिराल है, इसका इस्तेमाल करने पर काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलता है, खासकर आपके हड्डियों को काफ़ी मजबूती मिलती है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।